हमारे सुल्तान जी हर्रू हैं, उनसे जानना चाहेंगे आज महिलाओं के उपलक्ष्य के अंदर आज बहुत ही बड़ा आपने आयोजन किया है, इसके बारे में आप महिलाओं को कितना जागरूक मानती हैं? देखिए, हमारा इलाका जो है वो काफ़ी इस मामले में थोड़ा पिछड़ा हुआ है कि महिलाओं को घरों से निकलने की कम आज़ादी है, परंतु शिक्षा के साथ ये इसमें कुछ बदलाव आ रहे हैं और उसी बदलाव को हम देख रहे हैं। आज इतनी भारी संख्या में महिलाएं आई हैं, तो ये एक बड़ा परिवर्तन का दौर है और ये परिवर्तन शिक्षा ही ला सकती है, मेरा ऐसा मानना है। महिला दिवस की शुरुआत 1908 को हुई थी। इस दिन 15,000 महिलाओं ने न्यूयॉर्क सिटी में वोटिंग के अधिकारों के लिए एक मार्च निकाला था। इसके बाद एक साल बाद अमेरिका की एक सोशलिस्ट पार्टी ने एक घोषणा की जिसमें उन्होंने बताया कि यूनाइटेड स्टेट्स में 1909 को पहला राष्ट्रीय महिला दिवस 28 फरवरी को बनाया गया। इसके बाद 1910 में एक जर्मनी की एक डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट पार्टी की महिला अधिकारी ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस बनाए जाने की घोषणा की। इस घोषणा के बाद 17 देशों की 100 से ज़्यादा महिलाओं ने इस पर सहमति जताई और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की स्थापना की। धन्यवाद। मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज की महिला जो है वो जागरूक हो चुकी है। पहले का समय नहीं रह गया है कि वो घरों के अंदर ही चूल्हे चौके में नहीं है, अब वो बाहर निकलकर अपनी जिम्मेदारियों को भी निभाते हुए आगे बढ़ रही है। मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर महिलाओं को मौका मिलता है तो वो किसी से पीछे नहीं है, महिलाएं सबसे आगे हैं। अगर मौका मिले तो महिलाएं बहुत कुछ कर सकती हैं, बस उन्हें थोड़ा सा जागरूक करने की ज़रूरत है। दूसरा ले लीजिए, एक और दे दो। ये आप गुब्बारा आपके पास है, आपके पास हमारे राफेल मिग उस प्रकार के आपको एक विमान जो दिए जाएंगे और ये गुब्बारे आपके हाथ में रहेंगे। अपने गुब्बारे को सुरक्षित रखना है। लास्ट तक जो गुब्बारा बच गया वो विनर रहेगा। एक पिन आपके पास है, एक पिन सबको दे दी गई है और सबने अपने अपने गुब्बारे को सेफ रखना है। जो लास्ट तक अपने गुब्बारे को सेफ रखेगा वो विनर होगा। जो अपने अपने गुब्बारे को बचा के रखेगा लास्ट तक वो विनर होगा। मैं स्टेज से नीचे उतर जाऊं, अच्छी रहूंगी। अपने गुब्बारे को बचा के रखना है, ठीक है? टाइम दिया जाएगा, पिन आपके पास है। अपने गुब्बारे को नहीं, अपने गुब्बारे को मत फोड़ लेना, वो संभालना है। और टाइम स्टार्ट होता है आप मैं समाज के लोगों तक ये संदेशा पहुंचाना चाहती हूँ कि नारी और पुरुषों में भेदभाव करना ख़त्म किया जाए, क्योंकि नारी किसी से कम नहीं है। वो आज पुरुषों के समान हर एक काम में अपना योगदान दे रही है। धन्यवाद। महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा हक मिलना चाहिए हर चीज़ में। मैं ये कहना चाहती हूँ कि शिक्षा ही है जो आज के ज़माने में मतलब महिलाओं के प्रति लोगों की सोच बदल सकती है। मैं ये कहना चाहूँगी कि जो भी लड़कियाँ आजकल पढ़ी लिखी नहीं हैं उनको आगे बढ़कर हिस्सा लेना चाहिए और हर एक अपने काम में बढ़ोतरी करनी चाहिए। मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि जैसे कई मानते हैं कि औरत आदमी से कम होती है, लेकिन हमारा मानना है कि हमें संस्कृत की एक पंक्ति कभी भी नहीं भूलनी चाहिए। यत्र नार्यस्तु पूजयन्ता रमणे तंत्र देवता, अर्थात जहाँ स्त्री का निवास होता है वहाँ देवता का निवास होता है। मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो महिला है उनको घर के कामों तक ही सीमित ना रहकर बल्कि उनको आगे समाज में आगे बढ़ना चाहिए, और जो जेंट्स हैं उनके घर में उन्हें भी उनको सपोर्ट करना चाहिए इस बारे में। मैं ये कहना चाहती हूँ कि पुरुषों को महिला का सम्मान करना चाहिए और उन्हें आगे बढ़ने में उनकी मदद करनी चाहिए। हर लड़की को शिक्षा का अधिकार है, हर लड़की को शिक्षा मिलनी चाहिए। इस शहर आया तो देखा यहाँ जिस्म भी
जिस्म भी बिकते हैं। हवस भरी हरकतों से लोग दिन रात यहाँ गुनाह करते दिखते हैं। हवस भरी हरकतों से लोग दिन रात यहाँ गुनाह करते दिखते हैं। जो भूल जाते हैं उस दरिंदगी में औरत को, जो भूल जाते हैं उस दरिंदगी में औरत को, जिस्म में रूह भी होते हैं। मजबूरी ही रही होगी वरना उन तवाइफों की भी आबरू होती है। मजबूरी भी रही होगी वरना उन तवाइफों की भी आबरू होती है। कुछ लोग मिले जिन्होंने बताया कि उनकी हरकतों को उनका काम या पेशा कहते हैं। कुछ लोग मिले जिन्होंने बताया कि उनकी हरकतों को उनका काम या उनका पेशा कहते हैं। मन नहीं माना मेरा क्योंकि जो बेरहम बेरहमी से हो उसे बेहराम कहते हैं, क्योंकि जो बेरहम बेरहमी से हो उसे बेहराम कहते हैं। कुछ और लोग मिले जो कहते हैं इनके बारे में बात करने से मुंह गंदे होते हैं। कुछ लोग और मिले जो कहते हैं इनके बारे में बात करने से मुंह गंदे होते हैं। तब समझ आया इतनी आसानी से जिस्म फिरोशी के धंधे होते हैं। ये पेशा कुछ ही लोग चुनते होंगे वरना कौन अपने हाथों मौत बुनते होंगे। ये पेशा कुछ ही लोग चुनते होंगे वरना कौन अपने हाथों मौत बुनते होंगे। ये क्या ज़िंदगी है जिसमें हर गली में जाते हर आदमी के मन में गंदगी है। ये क्या ज़िंदगी है जिसमें हर गली में जाते हर आदमी के मन में गंदगी है। अपने बच्चों का पेट भरने के लिए ये नीलाम हो जाते हैं। अपने बच्चों का पेट भरने के लिए ये नीलाम हो जाते हैं। थोड़ी सी ज़िंदगी पाने के लिए ये बदनाम हो जाते हैं। थोड़ी सी ज़िंदगी पाने के लिए ये बदनाम हो जाते हैं। वो ज़माना गया जब लोग तवाइफों की इज़्ज़त करते थे। वो ज़माना गया जब लोग तवाइफों की इज़्ज़त करते थे। तब ये लोग ज़िंदा रहकर भी ज़िंदगी पाने के लिए नहीं मरते थे। ये इंसान है इन्हें ज़िंदगी दीजिए, ये इंसान है इन्हें ज़िंदगी दीजिए। आप तो इंसान हैं इनकी इज्जत कीजिए, आप तो इंसान हैं इनकी इज्जत कीजिए। थैंक। मैं तो बस इतना ही कहना चाहूँगी, नारी नहीं है किसी पे भारी। मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी कि जो महिलाएं हैं वो अपने आप को इतना मोटिवेटेड बनाएं कि हर एक काम को करने के लिए अपने आप को सक्षम माने। बस मैं यही कहना चाहूँगा मैं भी कि नारी ही शक्ति है और मैं जो हूँ वो भी एक महिला के कारण हूँ। ये बहुत बड़ा संदेश है कि हर व्यक्ति बिना महिला के यहाँ पे व्यक्ति नहीं हो सकता है, इसलिए महिला का सम्मान करना चाहिए। टाइम है 2:30 बजे पहुँचेंगे, आराम से जल्दी शुरू होने वाला नहीं है। तो जो सबसे पहले यहाँ पे आएगा उसे गिफ्ट हमने सरप्राइज गिफ्ट के लिए था। तो मेरे साथ कमलजीत है कुत्तागढ़ से, कमलजीत मैडम, अश्विन की मम्मी। तो ये टाइम से आई है, तो जोरदार एक क्लैपिंग इनके लिए। इस गिफ्ट के हकदार मैडम हैं। मैं इधर कहना चाहता हूँ एजुकेशन मोस्टली इम्पोर्टेंट, एजुकेशन प्लस फ्रीडम, देन women will come out.